हाजी सुनते हो कितना सिप पकड़ोगी, जल्दी पानी से बाहर आओ, बुखार आ जाएगी। अरे भाग्यवान, क्या मुझे छोटा बच्चा समझा है क्या? पहले के जमाने में मगरमच्छ को भी पानी में डुबाकर मार डाला था। हाँ हाँ बाबा, ये कहानी कितनी बार सुन चुका हूँ। जल्दी पानी से बाहर निकलो वरना ठंड में सिकुड़ जाओगी। अरे बुढ़िया, तुम क्या जानो इस बुढ़े की ताकत। 100 हाथियों को अभी भी पानी में डुबा सकता हूँ, समझा? अरे बाबा मान गया, तेरी पस्कानी डायलॉग, जल्दी से बाहर आओ ना। अच्छा तो ये बात है, चलो इस बार मान जाता हूँ तेरी बात। ये कहीं सच ना हो जाए, मुझे भी डर लगता है यार। अगर अभी मेरे बचपन का दोस्त जिंदा होते तो उसके साथ मदीना और ये सिप खाने का मजा ही आ जाते। चलो बहुत हुआ एंटरटेनमेंट दोस्तों, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देना।